अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। देखें, आज सीएनसी की ये ग्रिल है, छोटी सी। ये 45 इंच चौड़ी है और 30 इंच ऊंची है और ये 14 गेज में बनाई गई है। और साइड पे 1.5 बाई 1.5 का पाइप लगाया है और ये देख सकते हैं 14 गेज की सीएनसी है। और इसी के साथ एक ये बड़ी ग्रिल तैयार हो रही है। ये गेट के ऊपर वाली ग्रिल है और इसके पीछे लगाया गया है जनाब, पतरी लगा रहे हैं, जो इसकी जो ढलक वगैरह है या कोई होती है वो ख़त्म हो जाएगी उससे। और साइड पे 1.5 इंच चौड़ा पाइप है और ये 14 गेज की इसको सीएनसी लगाई गई है। और ये बैक साइड माशाल्लाह ग्रिल फिट हो गई है और गेट के साथ माशाल्लाह रेलिंग गेट है। ये हमने साल पहले लगाया था गेट और आज इसकी ग्रिल भाई ने ऑर्डर दिया, कहते ग्रिल लगा दो। और ये अरशद भाई ग्रिल बनाई